नमस्कार दोस्तों, आपका हमारे आयुर्वेदा उद्धार चैनल में हार्दिक स्वागत है। नमस्कार दोस्तों, आज हम अंगूर के बारे में चर्चा करेंगे। अंगूर अनेक रोगों से मुक्ति दिलाने में पूरी तरह सक्षम है। इसके काफ़ी सारे औषधीय गुण हैं। यदि बाल तोड़ हो गया हो तो किशमिश 10 ग्राम व एलुआ 3 ग्राम दोनों को थोड़े पानी में डालकर रात्रि के समय लेप करने से बाल तोड़ में बड़ा आराम मिलता है। यदि सूखी खांसी रहती हो तो बादाम की गिरी, मुलहठी व मुनक्का सभी 10-10 ग्राम को बारीक करके चने के बराबर गोलियां बनाएं। 2-2 गोली मुंह में डालकर दिन में 2-4 बार चूसें, मुनक्के के बीज निकाल दें। यदि नक्सीर होती हो, नाक में से खून निकलता हो तो मीठे अंगूर का रस निकालकर नाक में चढ़ा लें, खून फौरन बंद हो जाएगा। यदि स्त्रियों को समस्याएं हो तो अंगूर का ताजा रस 50 ग्राम रोजाना स्त्रियों को पिलाने से हाजमे की खराबी, पेट का फूलना, कब्ज, सिरदर्द, कशी दौरे, चक्कर आना, अफारा आदि में बहुत आराम होता है। यदि किसी को गस्त आते हो, मूर्छा आती हो तो उसको यह अत्यंत लाभ करता है। मिर्गी रोगियों के लिए 10 ग्राम अकर का राख को बारीक करके 20 ग्राम मुनक्के में फूंक काटकर बना लें। मुनक्के के बीज निकालकर फेंक दें। 2 ग्राम 15-20 दिन तक दूध के साथ नित्य सेवन करने से बहुत लाभ करता है अंगूर। दोस्तों, अगर आप अन्य आयुर्वेदिक दवाइयों की जानकारी चाहते हैं तो कृपया आयुर्वेदिक उद्धार की प्लेलिस्ट को अवश्य देखें। अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगी है तो दोस्तों कृपया इसे लाइक करें और साथ ही इस चैनल को सब्सक्राइब